Yeah.
दियो सदा सुनेला कर ले जियो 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 सतगुरु जी ने महान कृपा की है जो
ਗੁਰੂ ਮਿਲ ਬੈਠਣ ਦਾ ਸੁਭਾਗ ਬਖਸ਼ਿਆ। ਚਾਹੇ ਵਿਰਸਾ ਸੰਭਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਚਾਹੇ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਚਾਹੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਫਿਊਚਰ ਦੀ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਮੂਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਵਿਚਰਦੇ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਕਿਧਰੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਹਾਂ, ਜੈਸਟਰਡੇ ਟੁਮਾਰੋ, ਉਹ ਵੱਖ ਵੱਖ ਨਾਮ ਟੁਡੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਿਧਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੁਰਮੁਖੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ, ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕਾ ਕੱਲ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕੱਲ। ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਡੱਪਣ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੀ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਜੀ ਵੇਖੋ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਦੋ ਵਾਰੀ ਵਰਤਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕਾ ਵੀ ਕੱਲ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੱਲ। ਪਰ ਸਮਝਾਏ ਕੌਣ ਕੱਲ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਾਲ ਉਹ ਸਮਾਂ, ਬੰਦਾ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਸਮੇਂ ਨੇ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਜਾਦੇ ਕੋਈ ਗਿਆਨੀ ਹੈ, ਇਲਮੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਾਜ ਸੱਤਾ ਦਾ ਤਾਕਤਵਰ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਸਮਾਂ ਆਪਣੀ ਆਈ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਆਜ ਮਿਲਾਵਾ ਸ਼ੇਖ ਫਰੀਦ ਟਾਕਟ ਉਜੜੀਆਂ ਮਨੋ ਮਚਿੰਦੜੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਾਉਣਾ, ਚਾਹੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਰੰਗ 'ਚ ਰੰਗਣਾ, ਅਤੇ ਚਾਹੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਭਵਿੱਖ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਬਣਾਉਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਮਨ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹ ਪੂੰਜਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ, ਅੱਜ ਹੀ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏਗਾ, ਉਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਗੁਨਾਹ ਵੀ ਬਖਸ਼ੇ ਜਾਣਗੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਸੁਰਸਰੂ ਹੋਏਗੀ, ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਭਵਿੱਖ ਵੀ ਉਜਲਾ ਹੋਵੇ। ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਮਿਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਜੀ, ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਭਾਵ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਬੀਤੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਹੱਥੋਂ ਗਿਆ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਵੇਖਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਮਝਦੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਾਹੇ ਵਿਰਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਜਾਂ ਚਾਹੇ ਫਿਊਚਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਮੂਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਥੋੜੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਹੋ, ਰਬਾਬ ਤੋਂ ਨਗਾਰਾ ਬਣਨਾ, ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਬਣਨਾ, ਦਾਨੇ ਤੋਂ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਉਹ ਸਿੱਖ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਸਿੱਖ ਅਭੇਦਤਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬਾਬਾ ਲਹਿਣਾ ਜੀ ਆਏ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕੁਲ ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਮੰਗ ਰੱਖੀ, ਜਿੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰ ਕਦੇ ਆਖਦੇ ਨੇ ਭਰੋਸੇ ਨੂੰ ਡੋਲਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਕਦੇ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਔਰ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕਦੇ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਆ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਬਾ ਲਹਿਣਾ ਜੀ ਪਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਦੇ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਪਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਤੋੜ ਨਿਭਾਉਣਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਮਿੱਠੀ ਰੱਖਣੀ, ਕੰਨ ਵੀ ਤਾਕਤਵਰ ਹੋਣ, ਕੌੜੇ ਬੋਲਾਂ ਨੂੰ ਜੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮਨ ਵੀ ਨੀਵਾਂ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੋੜ ਦੇ ਜਾਂਦੀ। ਮੂਲ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿਛੋਕੜ 'ਤੇ ਝਾਤ ਮਾਰਨੀ ਹੈ, ਮਨ ਤੋਂ ਜੋਤ ਸਰੂਪ ਹੈ ਆਪਣਾ ਮੂਲ ਪਛਾਣ, ਮੂਲ ਪਛਾਣ। ਇਹ ਸਾਢੇ 500 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਚੱਲੀ, ਮਾਨਵਤਾ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਹਰ ਪੱਖ ਤੋਂ ਉਜੜੀ ਹੋਈ,
कि सवाल कदों खड़ा हो जाता जदों मैं करोड़पति बनया है तो मैं कभी भी किसी को पूछया मैं किवें बनया किसी को ताना भी नहीं दिता लाभा नहीं दिता कदे रब के घर आके शुकराना भी नहीं किया कि मैं करोड़पति किवें बन गया पर जो करोड़पति तो कखापति बनया फिर कहता है किवें होया कारण बन गया पर पहला नहीं सी हुण क्यों बन गया जो सारा कुछ तू शकी शिकाई जाना है भोगता रोध भोगी जाता है उदो तो तेन दिसया कुछ नहीं पर जो रोगी बन गया उदो कहता रोग किवें चम रहे जो मिलया सह सवाल उठे नहीं खड़ा सवाल विछड़ के खड़ा क्यों विछड़ जवानी मिली कोई फिक्र नहीं जवान हो रहे हैं चार के चिट्टे आए काले काले करण की नौ बता क्यों हो रहे ये तो मूल की सवाल इतने खड़े जो जो दिशा सो सो रोगी और अज्ञानता वासे सारा कुछ हो रहा है अज्ञानता के कारण मनुख जेड़ा सी अपने पछोकड़ को भूल चुका था जाके उन्हें विरसा को जाके उन्हें फ्यूचर आज बहुतात साजी धार्मिक तल से वेख्या जाए अपने मूल नाल जिहड़ी तार धुरे तो टुट जाए उन बड़िया सटा खानिया पैंदियां जिहड़ा डंगर किले तो खुल जाए उन डांगा बहुत पैंदियां जिहड़ी पैली च बड़े का डांग तां कड़के किले तो खुले हुए डंगर का वजूद कोई नहीं धुरे तो टुटी हुई तार का भी हाल कोई पछोकड़ की है सा असी कदे दाने तो भाई मरदाने हुए लहने तो धन गुरु अंगद देव होए दया राम तो भाई दया सिंह होए आ साडा विरसा पछोकड़ है पर असी पछाणना छड़ दिता भुल गए कदे भाई मरदाना जी रबाब वजाउंदे ने महाराज कहते रबाब बड़ी सोहणी बजाउंदा दाना है तू सियाणा है नाम ही दाना है कहते दाने ना कोई भी जित सकता आ मैं तेन शब्द की तसीर बख्शा जिस दिन इस रबाब के नाल शब्द गाया गया उस दिन तो दाना भाई मरदाना हो जाएगा मरदाना दुनिया में जित सकता है दुनिया मरदाने को नहीं जित सकता आप शुक्र है साडा विरसा गुरु के शब्द गुरु के ज्ञान द्वारा असी दाने तो भाई मरदाने हुए कदे बंदा है ते कदे गुरु का बंदा है ते कदे बंदा सिंह बहादुर है ते जदों ये माधोदास सी माधोदास कोई भी जित सकता है ते जदों माधोदास बाबा बंदा सिंह बहादुर बन गए आज सारे का जित सकते ने पर सारे बाबा बंदा सिंह नहीं जित सकते पिछोकड़ चेते कराने कदे अबदाली के काफले रोके गए जगरीए अबदाली वर्गे पुछते भारत की धरती से आ गुटा के धागे बनने वाले तो मिल सकते हैं अरकड़िया भी थोड़े दिन मनी मिली मौड़िया पर कृपाना वाले तो मैं नहीं मिलकर सुने कृपाना तो बिना काफले नहीं रोके जा सकते ये कौन ने जिन्ना काफला रोके तो फिर तुहाडा विरसा सुनाउंदा है जगरी इनका मुर्शिद वली भयो है इनको आगे हयात दियो इन्हों का विरसा इन्हों का पिछोकड़ की है कहते इन्हों का गुरु इन्हों को बाणी दे गया खंडे की पौल दे गया रबाब के नगारा दे गया कलम के कृपान दे गया पंथ के ग्रंथ दे गया सेवा के सिमरन दे गया पंगत के संगत दे गया कूड़ा के जूड़ा दे गया पग के चुन्नी दे गया एक अलाकी तौर पर आ कुछ इन्होंने विरसे चाहिए और ये बाणी की शक्ति एक दूजे को मार मिट देते
ढिडो भुखे ने पैरों नंगे ने फिर भी एक दूजे तो मरवा होंगे सिक्खी तो मर मिलते चढ़ती आई तो बख्शते नहीं शरण आई तो गल ना ला लेंगे भजते ने वार नहीं करते दुश्मन की बहु बेटी को अपनी धी समझ लेंगे आना पिछोकड़ है हूँ की हाल है कहते बार उठ के जंगलों को कढ़ दिते ने अबदाली कह लगे जकरिया जे ये इस तरह करते रहे तो बोरिया बिस्तरा अपना गोल समझ तेरा अंत होगा यह राज कर पिछोकड़ा विरसा साढ़े पांच सौ साल पहला दादे को मरदाना बनाया धर्म नानक ग्रंथकार महाराज जी ने हर पग तो खुशहाल बना दिता कमी ज्ञान की चाहे फ्यूचर आखिर जो भी आ गया सारा कुछ ज्ञान से मिलया होया जब जगरातिया तुरे फिरते हैं गुरु के शब्द की तसीर मिली जेड़ा बाबा लहना देविया जगरातिया प्रगट करता फिरता सी अज गुरु का शब्द हिरदे च डिग गया ते कह दिता दुनिया के लोगों हुण मैनू परमेसर लभण की लोड़ नहीं गुरु के शब्द ने मैनू गुरु परमेसर लभ अमरीका तो जाके नहीं बनना भुलेखे च ना रह जाए चाहे वो इतो भज के अमरीका चले गए अमरीका वाले उतो गां भजन को फिर दे मैं क्या गां तां हुण समुंदरी और कुछ दिशा उजे मनुख तेरा पिछोकड़ ते तेरा फ्यूचर की है भाई प्राप्त जुबान भी मिठी मन भी नीवा कन कौड़े बोलना चढ़ जाते ने फिर भाई गुरदास कहते हैं आ सिखी का विरसा सुनो पिछोकर सुनो सिद्धांत सुनो डिसिप्लिन सिखी का ना सुनो गुरसिखी की यह निशानी केंद्र वो धरती पैर थले धरती के थले पानी है निम्रता इन्ना नीमा हो के ठंडा है शीतल है जीवन दान देने वाला है बहुरंगी एक रंग है सबना अंदर एको जानी वो रंगा विच भी समा जाता है वो बर्तना विच भी समा जाता है जिदा दे बर्तन होणगे उवें दा आकार है तत्ता होवै धुप विच छावे ठंडा गंती पानी उहदा सुभाअ है तपदा परोपकार दा वो तपदा होया भी परोपकारी है सिखी दा विरसा सरबत का भला मंगना सो क्यों मंगा आखी है जित जमे रा जान अवल अल्लाह नूर पाया कुदरत के सब बंदे जान मुरदार न खाए नानक नाम चढ़ती कला तेरे भाने सरबत का भला एह है ना साडा सारा कुछ भी पिछोकड़ इहदे विच सारा कुछ छुपया होया और महाराज जी ने हुक्म कर दिता कोई ये आदत कटनी नहीं अच असी कई बार मैं खिमा कर दिया जे आप बड़े विद्वान मेरे वर्गे स्कूल का मूह नहीं देखिए प्रिंसीपल साहब डॉक्टर साहब प्रोफेसर साहब पता नहीं कितों डिग्रिया मिली होंगी वह सानू गुरमत पढ़ाते ने अचक बहुत फेसबुक पढ़ ली वो आके सुना दी वो कहते जी कदे गुरमत ते किंतु करदे ने कदे प्रकारा ते कदे सिमरन ते कदे अमृत ते कदे केसा ते कदे ओ अमृत वेले नूं भंडदे ने पता नहीं कदे प्रभात फेरियां भंडण तुर पैंदे ने कदे शब्द चौकी चले पर इह तुहाडा विरसा सी संभाल के रखण वाला शब्द चौकी बाबा बुढ़ा साहिब जी करदे पर कदों जदों किधरे गुरु अर्जन देव महाराज जी की शहीदी होली एकदम सन्नाटा छा गया
कि गुरु हरगोबिंद साहब महाराज जी उनका गद्दी के विराजमान हुए, दुनिया भी तौर पर यारों को मरे। बाबा बुढ़ा साहब जी ने सोचा कि सिखा च निराशा ना आ जाए, की बनू कदे शब्द चमकी जथे कदे प्रभात फेरिया पिंडा, वही प्रभात फेरिया नगर कीर्तन बनिया ग्वालियर के किले तक। उन्होंने सिख सभावान निकल दिया, कदे चीफ खालसा दीवान से कदे श्रोमणी कमेटी निकल दी। आजा विरसा है पिछोकर, अच बंदे सारा उन्होंने भट्टी पूरे जाते, क्योंकि जिन्हें मेरे वर्गे ने अमृत वेले उठना नहीं वो दूजे भी कहता तू भी नहीं। इन ज्ञानियों की गल छो, गुरु का हुक्म है, तेरा पिछोकर तेरा विरसा सिखी का सिद्धांत तेरा फ्यूचर इहदे विच है। गुरु सतगुर काजू सिख अकाई सिंह भर के उठहार, वो किसी की परवाह ना, अमृत वेले उठे वो पांच बाणियों का नित नेम करे, वाहेगुरु गुरु मंत्र का जप करे, मूल मंत्र का जप करे, जिथे बाणी का इनान करके मन में पवित्र करता है, उत्थे सरोवर के विच भी इनान करके अपने तन को भी पवित्र करता है। सतगुरु जी ने सरोवर भी बख्शे गए। उपदेश गुरु हर हर जप जप है, जो सास विरास ध्याए मेरा हर हर मनुख सिख, आ तेरा पिछोकर तेरा विरसा तेरा फ्यूचर है, इनू गवा, इहदे तो बिना तेरी गति नहीं होनी। और गुरु कलगीधर पिता महाराज जी उस आखते ने वचन करते ने, पांच सिंह जो अमृत देवै ताको सिद्धता शब्द कुन लेवै, कुन मिल पांचो रहत जो पाख है, ताको दृढ़ कर मन में रख है, एह मोर आग्या सनो हे प्यारे बिना केस तेगन देवो ना दिला। ककारा तो बिना, अमृत तो बिना, बाणी तो बिना साजे मथे ना लगे अगे डलिया, साजे घर च थां लैनी है तां इह तेनू सिद्धांत प्रवान करना पैणा, जे नहीं असी तेनू सूई दे लगे जिन्नी सांस खा नहीं दे सकते। भाई डले वर्गे कहते साहबा, जे मैं तेरे सिक्की के विरसे संभाल लवान फिर, महाराज जी कहते फिर घर ही तेरा हो। आपे पुरचेला तेरे ते मेरे विच फर्क कोई नहीं, सो मूल रूप विच साडा फ्यूचर रबाब तो नगारा होना, कलम तो कृपान होना, दाने तो भाई मरदाना होना है, बंदे तो बंदा सिंह बहादुर होना है, दया राम तो दया सिंह होना है। और ये होने वास्ते गुरु का हुक्म मनना पैना है। इत्थे ये गल नहीं जे चलनी, मन सच्चा होना चाहिए। गुरु नानक के घर की खुशी इस तरह की जो मिलनी, कोई मेरे वर्गा बाहरों का शिकार करी बैठा है पर अंदरों कोई नितनेम नहीं, कोई कुछ नहीं, मैं खिमा करता है जो मैं किसी से अटैक नहीं करता। तुम मैं भावे कह दो कि भाई साहब जी तुम 30,000 मंग दौ तो मैं ज्यादा आ गया, एक घंटा कीर्तन है तुम 10 मिनट घट कर दो, एक काम करो की जी तुम कला जगजी साहब जबानी शुद्ध स्टेज को सुना दौ, असं तुम कीर्तनियां मंग लिया, जे मेरे वर्गा भी नहीं सुना सकता तो फिर की आखा कि भेखी मोहरा सिख, ये भेखी है सिख नहीं, शिंगार किया हुआ लक शिंगार बनाया कार्य ना ही किया। मेरे वर्गे ने कथा कीर्तन को रोजी रोटी बना लिया, तुहाडे वर्गिया ने कल रस बना लिया, ना कहण वाले पर कोई असर है ना सुन वाले पर असर। मेरी जबान तो निकले हुए बोल तुहाडे कन्ना थाणी निकल रहे ने, ते जदों गुरु नानक दे हिरदे चो बोल निकल रहे ने ते बाबा दे हिरदे च वस जांदे ने। जदों गुरु नानक दे हिरदे चो बोल निकलदे ने, क्योंकि गुरु नानक व्यापारी नहीं, उन्हां दा कीर्तन उन्हां दे मुख तो निकले हुए वचन आत्मक रस ने फ्यूचर है, अमली जन्म पाया हुआ है।
ਡਿਸਿਪਲਿਨ ਇਸੇ ਖਿਲਾਫ ਵਰ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਵਰਗੇ ਠੱਗੀ ਛੱਡ ਗਏ ਮਲਕ ਭਾਗੋ ਵਰਗੇ ਰਿਸ਼ਵਤ ਛੱਡ ਗਏ ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਸ਼ਿਸ ਵਰਗੇ ਦੇਵਤੇ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਿਆ ਪ੍ਰਚਾਰ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਸਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਸ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦਾ ਅਸਰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਬਾਕੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਕਵਾਂਗੇ ਝੂਠ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਹੈ ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਚ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਟਾਈਮ ਪਿੱਛੇ ਝੂਠ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਟਾਈਮ ਲੈਣ ਪਿੱਛੇ ਹਜ਼ੂਰੀ ਚ ਬਚਨ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਮੁਕਰ ਜਾਂਦੇ ਇਸ ਲਈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਚ ਰੱਖਣਾ ਪੈਣਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਗੱਡੀ ਦੀ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ ਪਛੋਕੜ ਸੋ ਸਿੱਖ ਸੱਚਾ ਬੰਧ ਕਹੇ ਭਾਈ ਜੇ ਗੁਰ ਕੈ ਭਾਣੇ ਵਿਚਿਆ ਕੇ ਗੁਰ ਕਹਿਆ ਸਤਕਾਰ ਕੋ ਨਾਮੋ ਰਹਿਣੀ ਰਹੇ ਸੋਈ ਸਿੱਖ ਮੇਰਾ ਰਹਿਤ ਪਿਆਰੀ ਮੁਝ ਕੋ ਸਿੱਖ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪੈਣਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਦੇ ਕੋਲੇ ਸਿਕਾਰ ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਬਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪਰਵਾਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਉਹ ਵੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਬਾਣੀ ਤਾਂ ਹੈ ਪਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਭੱਜ ਲੈਂਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਸਾਡੇ ਚੋਰੀ ਬੈਠੇ ਹੋਣੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਪਰ ਤੇਰਾ ਵਿਰਸਾ ਤੇਰਾ ਸਿਧਾਂਤ ਕਹਿੰਦਾ ਛਕਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਵੱਡਾ ਗੁਰੂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੈਂ ਮੰਨਣਾ ਮੇਰਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਤੇ ਤੀਸਰੇ ਉਹ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਵੀਰ